दोस्तों जंगल में आ चुके हैं हम बंदर तक गिरना गिरे केड़े सारे बंदर ने खा लिए केड़े यहाँ बैठे कुछ खा कर अपना पेट फूट भर गया इनका ग्राम तक डकार लेवांगे और देख पर ना बैठ गए ग्राम तक भाई कंडे में बैठे इस टाइम कुछ नहीं होता है क्योंकि ना डाला पड़ रहा और देख ये कंडे में बैठे कंडे पर ये कुछ नहीं होता इनका भाई कंडे में बैठे रहा क्योंकि ना डाला पड़ा रहा एक बेट हुआ भाई ये भाई सारे बंदर गमू गिरना गिरा केड़े इनका इसका बच्चा बंदर ये बंदर थी पहली बंदर ही थी मतलब शांत माहौल में बैठ के खा खा क्यों भूख तो बड़ी कोई पीड़ा नहीं होती भाई दोस्त देख इवन की भूख शांत होगी मजे तक भी यहाँ पिड्डे पर चढ़ चढ़ कर आराम से खावांगे भूख भाई बंदे ने लाचार बनाया जाए तो सवेरी सवेरी आए थे हम सारे बंदर भूखे थे सब तक घेर दिया माना केड़े ही देख ये नहीं करो डड्डू सा नहीं हो भाई पूरा यहाँ भर लिया केड़े कूड़े मतलब एक्स्ट्रा खाना रखा अपने यहाँ देख ये देख सारे का पावेगा नहीं फिर इन्हें भूख लगेगी फिर इन्हें खाए जाएंगे पूरा बटला कर लिया है अपना सारा देख छोटे मोटे जितने बंदर नहीं सारे नहीं करा वो देख रसगुल्ले का डब्बा चाटन लग गया यहाँ बंदर भाई पूरा जंगल में सारे ऊपर लंकेश्वर बंदर को नहीं हो रहा वैसे बड़ा बंदर है लंकेश्वर नाम है उस बंदर का